नीला आसमां, बहता पानी और ये लंबे रास्ते शाम को खूबसूरत बनाने के लिए और क्या चाहिए। कभी कभी मन करता है ऐसे खूबसूरत रास्तों पे बस चलते जाओ। मंजिल का तो पता नहीं, पर ये भरोसा ज़रूर रहता है कि ये जहाँ भी ले जाएंगे सही जगह ले जाएंगे। और ये भरोसा ज़िंदगी के सफ़र में भी होना चाहिए।